हेल्थ से जुड़ी सभी समस्याओं का समाधान पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हेल्दी हेल्थ यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस घंटे को ताकि आप तक पहुंच सके हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। इस मौसम में सूखी खांसी, ड्राई कॉफ की समस्या होना आम बात है, लेकिन खांसी की समस्या असहजता और परेशानी का कारण बन जाती है। इसके साथ आपको गले में दर्द, सीने में दर्द, छाती में दर्द, बोलने या सांस लेने में असहजता, बुखार, थकान आदि भी हो सकती है। लेकिन कोविड-19 के दौरान सूखी खांसी की दिक्कत मानसिक चिंता का कारण भी बन सकती है। इस वीडियो में हम सूखी खांसी के घरेलू नुस्खों के बारे में जानेंगे, जो जल्द से जल्द राहत पहुंचाने में कारगर साबित हो सकते हैं। सूखी खांसी की समस्या से राहत पाने के लिए आप इन घरेलू तरीकों का इस्तेमाल कर सकते हैं। सूखी खांसी की समस्या के लिए अदरक, जिंजर फॉर ड्राई कॉफ। सूखी खांसी दूर करने के लिए आप अदरक का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके एंटीबैक्टीरियल व एंटी इन्फ्लामेटरी गुण इन्फेक्शन या रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में सूजन आ जाने के कारण होने वाली खांसी की समस्या को दूर करने में मदद कर सकते हैं। इसके लिए आपको अदरक का एक छोटा टुकड़ा घिसकर रस निकाल लेना है। फिर इसको छानकर इसमें बराबर मात्रा का शहद मिला लें। 2 दिन तक 5 से 6 बार इसका सेवन करने से खांसी में आराम मिल सकता है। खांसी की दवा के रूप में मुलेठी। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट की सूजन कम करने के लिए मुलेठी असरदार है, क्योंकि इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी गुण होते हैं। सूजन की वजह से होने वाली सूखी खांसी में यह तुरंत राहत देती है। इसके लिए आप शहद और मुलेठी वाली चाय का सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा एक बर्तन में 3 गिलास पानी उबाल लें और उसमें 2 बड़ी चम्मच मुलेठी का पाउडर डाल लें। 15 मिनट तक पकने के बाद इस पानी से भाप लें। खांसी में शहद का इस्तेमाल। सूखी खांसी के घरेलू इलाज के रूप में शहद काफी लाभदायक माना जाता है। इसका जिक्र आयुर्वेद में भी किया गया है। कई शोध में शहद को खांसी के इलाज में कुछ अंग्रेजी दवाइयों से भी बेहतर माना गया है। इसका इस्तेमाल करने के लिए 1 गिलास गुनगुने पानी में 2 बड़ी चम्मच शहद मिला लें और दिन में 2 बार पिएं। कुछ ही दिनों में आपको राहत दिखने लगेगी। इसमें आप कुछ बूंद नींबू का रस भी मिला सकते हैं। सूखी खांसी का इलाज तुलसी। रिसर्च में सामने आया है कि तुलसी सूखी खांसी के इलाज में काफी महत्वपूर्ण होती है। इसके अंदर एंटीबैक्टीरियल, कैम्फीन, सिनेओल, यूजेनॉल तत्व छाती में जकड़न व खांसी की समस्या से राहत दिलाते हैं। इसके लिए तुलसी वाली चाय या अदरक, शहद व तुलसी का रस मिलाकर पी सकते हैं। सूखी खांसी के लिए प्याज। एक्सपर्ट्स के मुताबिक प्याज की मदद से भी सूखी खांसी से राहत पाई जा सकती है। इसके लिए आप प्याज के आधा चम्मच रस में 1 चम्मच शहद मिलाएं और दिन में 2 बार इसका सेवन करें। सूखी खांसी के लिए घरेलू उपायों से आपको जल्द ही आराम मिलने लगेगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।